हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आज मैं आपको पोटा कलेजी बनाना सिखा रहा हूँ और आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। ये वीडियो देखिए और आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों, ये प्रयास है, कोशिश है मेरी, और शायद मेरी गलती अगर मेरे से हो गई हो तो मुझे माफ़ करना। ये हमारी चार प्याज ली है मैंने और ये ब्राउन होते हुए। ठीक है दोस्तों, आज मैं आपको पोटा कलेजी बनाना सिखा रहा हूँ। एक इसमें बड़ा चम्मच तेल लिया है मैंने, और इसमें सरसों के तेल का, और इसमें 4 प्याज काट के डाली है। ये हमारा 1 चम्मच धनिया पाउडर है, ये लाल मिर्च है आधा चम्मच, और ये है समझ लो कि चौथा हिस्सा हल्दी, और ये स्वाद अनुसार नमक है। ये हमारा आधा किलो पोटा कलेजी है। ये हमारे 4 टमाटर कद्दूकस करे हुए टमाटर हैं। डालते हुए हम इसके अंदर, अब हमारी प्याज ब्राउन हो गई थी, अब हम इसमें टमाटर डाल रहे हैं। अब अच्छी तरह से हिलाना है इसको। ये अदरक लहसुन की पेस्ट है। ये बोलना था ये सारे मसाले डालते हुए ये अदरक लहसुन की पेस्ट है हमारी। इसमें 4 कलियां लहसुन की ली है हमने, और 1/4 समझ लो अदरक लिए, छोटा सा हिस्सा अदरक का लिया। और अब हम ये अदरक भी डाल रहे हैं इसमें, अदरक लहसुन की पेस्ट। अब थोड़ा मसाला भुन जाएगा जब ये हमारा, तो इसमें हम अपना पोटा कलेजी डाल देंगे, जो कि आधा किलो के करीब है। जब ये तेल छोड़ देगा मसाला, तो समझ लो हमें ये पोटा कलेजी इसमें डाल देना है। मसाला हमारा भुनने लगा है बिल्कुल। अब इसमें हम पोटा कलेजी डाल देंगे थोड़ी देर में। अब इसमें हम पोटा कलेजी डालते हुए अपनी, ये जो सब्जी है बिल्कुल ही सूखी सूखी बनती है। हमने इसमें पोटा कलेजी डाल दिया है। अच्छी तरह से भूनते हुए
अब हमने गैस को थोड़ा कम कर दिया है और अब ये हम इसको थोड़ा ढक देंगे थोड़ी देर धीमी आंच पे। ये पकेगा ढके ढके में, ये बर्तन लेते हुए हमने इसको ढक दिया। अब धीरे आंच पे 2-3 मिनट के लिए ढक दिया। अब ज़रा हम चेक करेंगे कि हमारा पोटा कलेजी तैयार है कि नहीं। बहुत अच्छा कलर आ रहा है दोस्तों, ये देखिए बिल्कुल सूखा सूखा पोटा कलेजी हमारा बना है और ये बिल्कुल अब तैयार है। अब सर्व कीजिए, खाइए।